Toronto is in front of us. अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एवरीवन। इस वक्त सुबह के 8:40 हो रहे हैं और हम जो है आज न्यूयॉर्क से निकल के टोरंटो की तरफ बढ़ेंगे और आज अपनी पहली इंटरनेशनल बॉर्डर की हम क्रॉसिंग करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबको अभी तक की जर्नी पसंद आ रही होगी और आज जो है हम अपना ऑफिशियल पहला इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस करेंगे कनाडा का। तो चले वो करते हैं, गुड बाय बोलते हैं न्यूयॉर्क को। जैसा बैकग्राउंड में देख सकते हैं न्यूयॉर्क पीछे मेरे है और हम जो है अब अपने सफ़र के लिए रवाना होने जा रहे हैं। तो लेट्स गो, लेट्स हैव फन और लेट्स डू द फर्स्ट इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉसिंग। सामान लोड हो चुका है बाइक के ऊपर और अब हम तैयार हैं अपने अगले सफ़र के लिए। तो अब हम अपने दोस्त से अल्लाह हाफ़िज़ बोलते हैं और यहाँ से हम निकलते हैं क्योंकि आज हमारा सफ़र जो है वो है ऑल द वे टू टोरंटो। तो शारिक भाई को अल्लाह हाफ़िज़ बोलते हैं। शारिक भाई इजाज़त। थैंक यू सो मच फॉर द हॉस्पिटैलिटी मैन। हर चीज़ है सही है, बहुत बहुत शुक्रिया आपने। चलो शारिक भाई दुआ की गुजारिश। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़ हमने बोल लिया है भाई को और अब जो है हम we are ready to leave. ओके तो हम ऑफिशियली जो है यहाँ से आ चुके हैं। तो लेट्स गो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाज़ी सख़र लना तो हमारा ये 2 दिन का स्टे था न्यूयॉर्क के अंदर, जो कि बहुत अच्छा गुजरा। मेरा हाई स्कूल का दोस्त था ये, इसके पास मैं रुका हुआ था तो इसने पूरा मेरा यहाँ पे अरेंजमेंट करा, ले जाना फिराना घुमाना दिखाना बातचीत करना, वो सब चीज़ें जो है इसने करी। तो इसके शुक्रगुजार है शारिक भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। 10 बार मैं आपको पहले बोल चुका हूँ, वीडियो पे भी ऑफिशियली बोल देता हूँ। बड़े खुश नसीब हूँ कि इस किस्म के दोस्त हैं जो कि इधर है। तो अब जो है हमारी जर्नी यहाँ से शुरू हो रही है। हमारा टोटल सफ़र जो है वो है 360 माइल्स का और 7 आवर्स एंड 45 मिनट्स ये हमें बता रहा है यहाँ से। तो सबसे पहले जो है हम यहाँ से निकलते हुए अपना फ्यूल डलवाएंगे बाइक के अंदर और फिर उसके बाद जो है हम अपने सफ़र की पूरी इब्तिदा करेंगे। इस वक्त जो है यहाँ पे 11:12 हो रहे हैं, 11:15। तो और यहाँ पे इस टाइम पे टेम्परेचर है 88 डिग्रीज फ़ारेनहाइट का टेम्परेचर है। और वैसे तो हवा में खड़े हुए हो तो आपको इतना पता नहीं चलता, गर्मी तो है पर इतनी कोई ख़ास नहीं, ऐसी है कि जो आप बर्दाश्त कर सकते हैं, जिसका आपको कुछ पता नहीं चलता। अब हम गुड बाय बोलने लग रहे हैं हमारी इधर के स्टे को, न्यू जर्सी न्यूयॉर्क को अल्लाह हाफ़िज़ बोलते हैं। इंशाल्लाह ये आके पूरा एरिया जो है हम प्रॉपर तरीके से एक्सप्लोर करेंगे जब हम अपना ये USA टू पाकिस्तान एंड इंडिया का जो मोटरसाइकिल टूर है ये हम फिनिश करेंगे। तो फिर हम इस पूरे एरिया को, न्यूयॉर्क को, US को बेसिकली फिर हम एक्सप्लोर करेंगे आगे जब वापसी आएंगे। तो अब वो कब होगा देखते हैं, क्योंकि अब मेरे लिए तो ये बिल्कुल नॉर्मल है, एवरीडे का है। मेजर एक्सप्लोरेशन जो है वो आगे की, मगर आज बड़ा दिन है। आज कोशिश करूँगा कि आज ही बॉर्डर क्रॉस करूँ, इफ़ नॉट तो हम बफलो में रुक के होटल लेके और नेक्स्ट मॉर्निंग को हम बॉर्डर क्रॉसिंग कर लें। तो वो हमारी सबसे पहली इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉसिंग होगी। इधर ज़रा देखभाल के चलानी पड़ती है क्योंकि कोई भी कहीं से भी घुस जाता है, दे डोंट केयर, उनको परवाह नहीं होती। कभी भी गाड़ी से बाहर आ जाएंगे कुछ भी होगा। तो खैर ये टिपिकल ईस्ट कोस्ट की मेंटालिटी का सेटअप है।
तो जहाँ पे ये लाल गाड़ी गई है इस साइड के ऊपर हम जाते हैं, हमारे राइट साइड के ऊपर ये न्यूयॉर्क की तरफ लेके जाता है, ये हॉलैंड टनल है। पर हमें न्यूयॉर्क नहीं जाना, हमें टोरंटो की तरफ जाना है, जो कि लेफ़्ट साइड पे हम मुड़ेंगे आगे से। ट्रैफिक की सिचुएशन इस वक्त बेहतर है कंपेयर टू अदर डेज़, मगर बहुत ज़्यादा इधर ट्रैफिक होती है। ओवरऑल अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। उम्मीद करता हूँ टोरंटो भी इतना ही अच्छा हो जितना न्यूयॉर्क था, मगर इस वक्त जो मैं एक चीज़ लुक फॉरवर्ड कर रहा हूँ वो है मेरी पहली इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉसिंग। हमारा एस्टिमेशन अराइवल टाइम ये बता रहा है 8 बजे का, मगर मोस्ट लाइकली मुझे लगता है उससे पहले मुझे रुकना पड़ेगा क्योंकि फ्यूल भी डालना है, सब कुछ करना है। तो अगर मैं नॉन स्टॉप चलाऊँ तब तो पहुँच जाऊँगा, मगर नॉन स्टॉप कौन चलाता है। मैं तो ऑलवेज़ 2-3 घंटे चलाए, फिर उसके बाद आराम कर लिया, फिर स्लोली बट श्योरली इंजॉय करा और फिर आप आगे बढ़े। Hey buddy, how are you? Got water? Yeah, we did. You want some cold one? Yeah. That'd be all. How much is that? $7.47 for 3 of them. Get a bike someday soon. All right. I rate GS 1250. GS or BMW? Yeah, BMW. That's one of my favorite cars. That means you do traveling a lot. Yeah, I'm actually out on a world tour right now. A world tour? Yeah. Where do you? I started from Texas. Now I'm going to Canada. Then from there, flying me and my bike over to Europe, Scotland, and then all over Scotland, then Asia, on and on. Where are you from? Pakistan. Pakistan. Yeah. Damn, I'm from Nepal. Nepal? Yeah. Ah, okay, okay. Nice meeting you, man. Pleasure meeting you too, man. Have a good one. You'll probably be on video as well. I'll follow the channel though. Okay, Khan Motovers. अच्छा जी, पानी हमने ले लिया है और फ्यूल हमने भरवा लिया है। अब जो है अपने सफ़र की इब्तिदा करते हैं। ये पानी जो है हम कैमो बैग में डाल देते हैं और बकिया जो है यहाँ पे रखते हैं। ये जो भाई है ये भी कराची के थे। वीडियो बना के ज़रूर डालनी है ना जी, बना के ज़रूर डालनी है। हाँ ज़रूर डालेंगे, बिल्कुल डालेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। आपका नाम क्या? गुड बाय न्यूयॉर्क, गुड बाय न्यू जर्सी, लेट्स गो कैनेडा। 7 hours driving on the highway, far away, far away, far away. Every moment I was spending on regrets was such a waste, such a waste, such a waste. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. How you doing, sir? Well, you got that loaded up. Going somewhere. Oh, yes, I am. Going to Toronto and then from there to Europe. How much is that, sir? $3. $3. Thank you so much. Yeah, have a fantastic day. At least the weather is nicer out here. Have a good one. How beautiful. Oh my god, this is यार बहुत खूबसूरत सीनिक राउट है। लव इट, लव इट, लव इट। राइड करने में मजा आ रहा है बहुत ज्यादा। जस्ट लुक एट इट, ओह माय गॉड। बहुत खूबसूरत सीनिक राउट है ये। मैं रुका था सिर्फ ताकि एक्सप्लेन कर सकूं। ये पेंसिल्वेनिया से न्यूयॉर्क की तरफ दोबारा दाखिल होता है ताकि हम
कनाडा की तरफ चले जो बढ़ रहे हैं उसके अंदर वो आ जाएगा। माने खूबसूरती की इंतहा है इस राउट के ऊपर कि हम जो हैं पूरे पहाड़ों के बीच में, और ये सारे पहाड़ जो हैं दरख्तों से कवर हैं। बहुत बहुत आला, बहुत आला। And it's feeling like gathering new proof. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can make it. Not afraid to fall and parachute behind me. It's a clean slate. Got that reason. ओके, इस वक्त हम जो है रेस्ट एरिया के ऊपर रुके हैं थोड़ा सा आराम करने के लिए। हमारे अभी 3 घंटे और कुछ मिनट बाकी हैं। आई मीन 339 माइल्स और हैं जो कि हमें जाना है, ट्रैवल करना है, राइड करनी है। तो इससे हमें थोड़ा सा आराम करने के लिए मैं रेस्ट एरिया पे रुका हूँ ताकि थोड़ा सा आराम भी हो जाए, रिलैक्स भी हो जाए, पानी वगैरह पी लें। तो ये सिचुएशन इस टाइम यहाँ पे चल रही है। खूबसूरत सीनिक व्यूज़ चल रहे हैं, राइड का मज़ा आ रहा है कम्प्लीटली। तो उम्मीद करता हूँ आपको भी अच्छा लग रहा होगा अभी तक। यहाँ के रेस्ट एरिया का खूबसूरत नज़ारा। और ये रही हमारी ब्यूटीफुल मस्तानी। बाइक का नाम जो है आज रिवील कर रहा हूँ। बाइक को मैंने नाम दिया है मस्तानी, क्योंकि ये मस्त होकर रोड के ऊपर चलती है। तो आई डिज़र्व इट, बाइक को नाम देना लाजमी है। तो हमारी मस्तानी जो है वो रेडी है फर्दर ट्रैवल करने के लिए। मस्तानी के साथ साथ मैं भी रेडी हूँ आगे ट्रैवल करने के लिए। तो बस अब थोड़ा पानी वगैरह पी लें और फिर उसके बाद जो है निकलते हैं। जब आप एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि खूबसूरत दिन होगा, मगर ऑल ऑफ अ सडन कहीं ना कहीं से ये ब्लैक क्लाउड्स आके, काले बादल आके पूरी जगह पे बारिश कर देते हैं। और हमारी मस्तानी जो है वो भीग चुकी है बारिश के अंदर। अब जो है वेट कर रहे हैं थोड़ा बारिश स्लो डाउन हो जाए, फिर यहाँ से निकलते हैं। breathtaking view. We are officially on this peace bridge which is leading us toward Canada. Right now हम जो है बीचम बीच, इस साइड US और सामने कनाडा। तो we're in the middle now. अब जो है हम बीच में हैं। ये हम कैनेडियन कस्टम की तरफ अप्रोच कर रहे हैं।
ताकि आगे से क्लियर करे तो हम जो है कैनेडियन बॉर्डर क्रॉस कर लें। How you doing, big guy? Where do they live? I'm sorry, what was that? Where do you live? I live in Texas. What brings you up to Canada? Flying over to Scotland with Air Trans in 2 days. You're flying the bike out with you? Yeah. Really? Yep. Alright, and what time's your flight? It is on 7 something on the 30th. 7:30 is a Tomorrow. huh? The 30th. Yeah. Anything coming in with you on the bike today? Alcohol or tobacco? Nope, none. Firearms, weapons? Nope, Anything like that? no. It's gonna be pretty pricey shipping the bike with you. Eh? No, it's only cost me 1,300. Air Canada was costing me nearly 4,000, and Air Trans is costing only 1,300 if you fly with the Air Trans itself. You're safe. Thank you. Let me just hop off so I can put it back in my backpack in the air. Just be careful, it's on an angle here. Yeah, that's why I try to keep it close as possible. Thank you, bud. All right, stay safe. Have a good one. All right. That was our clearance. Credit card, debit card, I don't know. Cash. How you doing? How much is it? 8 American, 10.75. Sorry, I'm keeping your people up. You have a good one. It came. It doesn't like me, I guess. Have a good one. Okay, that was the Canada border crossing. I think now we can officially say welcome to Canada. First official border crossing. It feels really good, really good. Now I have an hour ride where I need to go to. First Canadian bridge that we're traveling on.